सुनो, चाय लोगे या कॉफी लोगे? अच्छी चाय बना दो यार। छी। तुम चीख रहे हो? कहीं तुम्हें कोरोना तो नहीं हो गया? क्या बात कर रही हो? हर चमकती चीज सोना नहीं होती। हर चमकती चीज सोना नहीं होती। वैसे ही हर छींक कोरोना नहीं होती। ठीक है, ज़्यादा मत समझाओ।